हाय फ्रेंड्स, आपका मेरे इस चैनल मेडिसिन्स न्यूज़ में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे इस मेडिसिन के बारे में, इस सिरप के बारे में जिसका नाम है ब्रोजीत एलएस सिरप। ब्रोजीत एलएस सिरप एलम्बिक फार्मास्यूटिकल कंपनी का बहुत ही शानदार बेहतरीन प्रोडक्ट है। यह बहुत फेमस मेडिसिन है अपने गुणों के कारण। आइए बात करते हैं ब्रोजीत एलएस सिरप के यूजेस, कॉम्पोजिशन, प्राइस, बेनिफिट और साइड इफ़ेक्ट की पूरी जानकारी। सबसे पहले बात करेंगे ब्रोजीत एलएस के होने वाले बेनिफिट के बारे में। तो ये एक कफ सिरप है जो कि बलगम वाली खांसी में, गले की खराश में, गले में होने वाले दर्द में, चेस्ट की कंजक्शन में, चेस्ट की जकड़न में, इन सभी तरह के इन्फेक्शन में आप लोग इस मेडिसिन का, इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों को खांसी के साथ साथ जुकाम की भी शिकायत रहती है, वहाँ पर भी आप लोग इस मेडिसिन का, इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। आइए बात करते हैं अब इसके अंदर डले हुए कंपोनेंट के बारे में। तो इसमें लिवोसाल्बुटामोल सल्फेट डला हुआ है 0.5 मिलीग्राम में, एम्ब्रोक्सोल डला हुआ है हाइड्रोक्लोराइड के साथ 15 मिलीग्राम में, गुइफेंशन पड़ा हुआ है 50 मिलीग्राम में, मेंथोल सिरप बेस में आपको ये मिल जाता है जो कि मिलकर आपस में बहुत ही अच्छा काम करता है, आपके गले की कंजक्शन को दूर करता है हमेशा हमेशा के लिए और कफ से आपको बहुत ही जल्दी रिलीफ दिलाता है। आइए बात करते हैं अब इसके प्राइस के बारे में। तो 95 रुपीज़ और 50 पैसा यानी 95 रुपये और 50 पैसे में आपको ये बोतल 100 ml की बोतल कहीं से भी मिल जाएगी। कहीं से भी आप इसे परचेज़ कर सकते हैं, ख़रीद सकते हैं। एक्सपायरी की बात करें तो लगभग 2 साल की इसमें आपको एक्सपायरी मिल जाती है। हमेशा एक्सपायरी देखने के बाद मेडिसिन का इस्तेमाल करें, मेडिसिन का यूज़ करें। आइए बात करते हैं अब इसका यूज़ करने का क्या तरीका है उसके बारे में। तो ब्रोजीत एलएस सिरप का इस्तेमाल आप लोग दिन में 2 से 3 बार गुनगुने पानी के साथ यूज़ कर सकते हैं। बात करते हैं इसके होने वाले साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो अगर आप लोग इस सिरप का बहुत ज़्यादा मात्रा में सेवन करते हैं, एसिडिटी, शरीर में कपकपी का होना, स्टमक पेन होना, ये सारी समस्याएं आपको देखने को मिल सकती हैं। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय